सूरज अभी अभी उगा था। पूरा जंगल सुनहरी रोशनी में नहाया हुआ था। हर पेड़ पौधे पर ओस की बूंदें चमक रही थीं और पक्षियों की चहचहाहट से पूरा जंगल गूंज रहा था। पक्षियों की चहचह, लेकिन थोड़ा आलसी भी। उसे सुबह सुबह बहुत भूख लगी। काला ऊब और निराशा में, उफ, इतने सारे पेड़ और एक भी नाश्ता नहीं। कुछ तो करना पड़ेगा। वक्ता वो उड़कर पास के गांव की तरफ निकल पड़ा। उड़ने की आवाज। वक्ता गांव के एक छोटे से घर के आंगन में एक औरत रोटी और पनीर बना रही थी। उसके घर से स्वादिष्ट खुशबू आ रही थी। काला पेड़ की डाल पर बैठकर देख रहा था। उसने देखा कि औरत अंदर चली गई है। काला धीमे से उत्साह में, मौका अच्छा है। वक्ता वो झट से नीचे उतरा, अपनी चोंच में पनीर का बड़ा टुकड़ा दबाया और उड़ गया। काला खुशी और गर्व से काऊ काऊ काऊ, आज तो मजा आ गया। वक्ता वो फिर से अपने पेड़ पर लौट आया और आराम से बैठकर पनीर देखने लगा। पनीर को देखने की आहा वाली हल्की आवाज। वक्ता उसी जंगल के रास्ते पर एक चालाक लेकिन बहुत लालची लोमड़ी चल रही थी। उसका नाम था फंदा लोमड़ी। फंदा की नाक बहुत तेज थी और उसे दूर से ही पनीर की खुशबू आ गई। उसने ऊपर देखा, पेड़ की डाल पर काला बैठा है और उसकी चोंच में पनीर का टुकड़ा है। फंदा लोमड़ी, मुंह में पानी आने की आवाज। वाह, क्या किस्मत है, इतना बढ़िया नाश्ता ऊपर लटक रहा है। अगर वो पनीर मुझे मिल जाए तो दिन बन जाए। वक्ता उसके दिमाग में चालाकी का ख्याल आया। फंदा लोमड़ी मुस्कुराते हुए, चलो थोड़ी चाल चलते हैं। वक्ता फंदा पेड़ के नीचे आकर बोली। फंदा लोमड़ी मीठी चिकनी आवाज में, अरे भाई काला, तुम तो कितने सुंदर लग रहे हो आज। काला मन में संदेह से, लोमड़ी मुझे सुंदर क्यों बोल रही है। फंदा लोमड़ी, तुम्हारे पंख तो काले मोती जैसे हैं और तुम्हारी आंखें, ओह, कितनी चमकदार हैं। सब कहते हैं कि तुम्हारी आवाज बहुत प्यारी है। क्या तुम मेरे लिए एक प्यारा सा गाना गाओगे। काला घमंड से मुस्कुराते हुए, तो सबको पता है कि मैं अच्छा गाता हूँ। मन में ये मौका है अपनी आवाज दिखाने का। वक्ता काला घमंड से मुस्कुराया। उसने सीना फुलाया और बोला। काला गर्व से, ठीक है, सुनो मेरा गाना। वक्ता जैसे ही उसने चोंच खोली, काला काऊं काऊं काऊं, पनीर के गिरने की हल्की तेज आवाज। वक्ता और उसी पल पनीर नीचे गिर गया। फंदा लोमड़ी बिजली की फुर्ती से, धन्यवाद मेरे प्यारे गायक, तुम्हारा गाना भी सुन लिया और नाश्ता भी मिल गया। वक्ता काला हैरान रह गया। काला चिल्लाते हुए, अरे मेरा पनीर। वक्ता लेकिन काला नई प्रेरणा के साथ, कोई बात नहीं, गलती से ही तो सीख मिलती है। वक्ता उसने ठान लिया कि अगर लोमड़ी दोबारा आई तो वो उसे सबक सिखाएगा। संगीत में बदलाव माइनस संकल्प और योजना का भाव। वक्ता अगले दिन काला फिर गांव गया। इस बार उसने रोटी का एक टुकड़ा उठाया, लेकिन उस रोटी में उसने कांटेदार झाड़ी की छोटी टहनियां छुपा दी। काला मजे लेते हुए, अब अगर फंदा आई तो मजा आ जाएगा। वक्ता वो अपने पेड़ पर बैठ गया और इंतजार करने लगा। वक्ता थोड़ी देर बाद फंदा फिर वहां पहुंची। उसने देखा कि काला फिर से चोंच में रोटी लिए बैठा है। फंदा लोमड़ी लालची और खुश, वाह, आज तो भगवान ने फिर मुझे मौका दे दिया। मुस्कुराते हुए, अरे काला भाई, आज तो तुम और भी सुंदर लग रहे हो। कल का गाना तो कितना प्यारा था, दिल खुश हो गया था। क्या आज एक और गाना सुनाओगे। काला मन ही मन मुस्कुराते हुए, आज मैं तेरी चाल तुझ पर ही चलूंगा। वक्ता काला ने रोटी को थोड़ा हिलाया जैसे वो गाने ही वाला हो। फंदा नीचे मुंह खोलकर खड़ी हो गई, उम्मीद में कि रोटी फिर गिरेगी। अचानक काला बोला। काला जोर से, लोमड़ी बहन, सुनो मेरा नया गाना। वक्ता और उसने रोटी नीचे गिरा दी। रोटी के गिरने की आवाज, फंदा के मुंह में जाने की आवाज। वक्ता रोटी सीधा फंदा के मुंह में गिरी, लेकिन जैसे ही उसने काटा, फंदा लोमड़ी तेज दर्द में चिल्लाते हुए, आओ, उफ, ये क्या था। फंदा के इधर उधर भागने की आवाज। काला जोर जोर से हंसते हुए, कैसा लगा मेरा नया गाना फंदा। नाम है लालची लोमड़ी का नाच। जंगल के सारे पक्षियों के हंसने की आवाज। वक्ता फंदा ने शर्म से मुंह छुपाया और जंगल के अंदर भाग गई। काला खुशी से पंख फैलाते हुए, चालाकी का जवाब चालाकी से देना चाहिए। नीचे बंदर, खरगोश और हिरण के ताली बजाने की आवाज। जानवर खुशी से, वाह काला भाई, तुमने तो कमाल कर दिया। काला समझदारी से, लालच और झूठ हमेशा नुकसान देता है और समझदारी हमेशा जीत दिलाती है। शांति और सुकून का संगीत। वक्ता
जंगल में फिर शांति लौट आई। फंदा लोमड़ी ने उस दिन के बाद कभी किसी को धोखा देने की कोशिश नहीं की। वो सोचती रही, फंदा लोमड़ी दुखी मन से, काश मैंने सच्चाई से मांगा होता तो शायद दोस्ती मिल जाती। वक्ता काला ने बाद में सभी जानवरों को बुलाया और बोला, काला, अगर कोई तुम्हें मीठी बातों से फंसाने की कोशिश करे तो अपनी समझदारी से काम लेना। हर चमकती चीज सोना नहीं होती। सारे जानवर हंसते हुए, सही कहा काला भाई। वक्ता फिर सबने मिलकर गाना गाया। सभी जानवर ताल में, सच्चाई से जीना सिखाता है जंगल, चालाकी से हारता है हर दंगल। पूरा जंगल तालियों और हंसी से गूंज उठा। वक्ता और उस दिन से काला जंगल का सबसे समझदार पक्षी कहलाने लगा। समापन संगीत।